कि पहाड़ों से एक आवाज़ आई थी। ये कहानी दादी ने सुनाई थी। एक परी रहती थी बादलों में, एक लड़का गिना जाता था पागलों में। कहता था बादलों से कोई आने वाला है, ज़मीन पर उतरकर मेरी सांसों में समाने वाला है। उसे बिना देखे इजहार करता हूँ, कहता था मैं उसे खुद से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ। इतना सब सुनकर परी ने ज़मीन पर आने की ठानी। माँ ने रोका, बाबा ने समझाया, पर किसी की एक ना मानी। रात का वक्त चारों तरफ अंधेरा था, रोशनी के नाम पर बस चांद का बसेरा था। अब चांद से याद आया कि चांद की रोशनी भी तो फीकी पड़ जाएगी जब वो उतरकर मेरी छत पर आएगी। तो कहानी ने नया मोड़ लिया। परी ने प्यार की खातिर ख्वाबों से रिश्ता तोड़ लिया। कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा, ये मेरे सामने कौन खड़ा है? कुछ बोलता क्यों नहीं, इस तरह चुप्पी साधे क्यों मौन खड़ा? फिर उसने कहा कि माँ बाबा घर बार सब छोड़ दिया मैंने, बहुत ख्वाब सजाए थे, काफ़ी ऊंचा उड़ना था, सब तोड़ दिया मैंने। आज से मेरे किस्मत के ताले की चाबी तुम हो, बेचैन सी मेरी धड़कन की बेताबी तुम हो। मेरा सुख दुख हंसना रोना सब तुम पर निर्भर करता है, चेहरे की खिलखिलाहट हो या पल के भिगोना सब तुम पर निर्भर करता है। उसके बाद दुनिया बदली, वक्त बदला, बदला ये संसार सारा। प्यार की कस्में वादे झूठे निकले, झूठा निकला प्यार सारा। अब मोहब्बत से नहीं, उसे गालियों से पुकारता। गालियों से बस नहीं चलता तो कभी हाथों से मारता। दर्द में कराती रोती बिलखती किसे पुकारती वो? अफसोस होता फैसले पर अपने जब भी शीशे में खुद को निहारती वो। उसकी कमियां निकालता है हर वक्त, कभी तो खुद को खोट दे। इतना ही गुस्सा भरा है तेरे अंदर, कभी तो खुद को चोट दे। मेरी ये नज्म सुनकर मोहब्बत से इंसाफ कर देना। गलतियां इंसान से ही होती हैं तो तुम मुस्कुरा कर माफ कर देना।